सऊदी रिटर्न नाम ही रख दिया सब आसपास 8 बजे भागा पेमेंट आया ना बराबर पेमेंट आया ना पेमेंट तो आया नाइट में तो चली नहीं रहा क्या पेमेंट आएगा इसमें 3 संडे था संडे काम करते हैं क्या बोर्ड में रहा है सब गाड़ी वालों नहीं लगाएगा इधर तो गाड़ी चाय पानी है इसका इधर लगे जा रहा है अरे वाह अच्छा आया है भगा दिया फिर इसको पता नहीं चल रहा है बोले साहब चाय पिलाएंगे पूरा 2 बचा था ज़्यादा कर सकते हैं 15 समय कर भाई मैं बैठा देखा कितना गाड़ी आ गया अरे वो कभी साइन मत करो और उसका बोला था मैं आ रहा है ठीक है आप एक बात कर रिपोर्ट करनी पड़ेगा कुछ तो उसके बाद मेरा नंबर